हेलो फ्यूचर नर्सिंग ऑफिसर्स, स्वागत है आप सभी का। अगर आप किसी भी नर्सिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज यह आर्टेरियल ब्लड गैस एबीजी जिसको बोलते हैं और वेंटिलेटर सेटिंग का सवाल आपके लिए बेहद ज़रूरी है। ऐसे कंसेप्चुअल सवाल आपके लिए बेहद ज़रूरी है इसमें, और जो कि आजकल एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं। चलिए पहले क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन देखो, ए पेशेंट इन द आईसीयू ऑन ए मैकेनिकल वेंटिलेटर हैज़ द फॉलोइंग एबीजी पीएच 7.52, PaCO2 30 mmHg एंड HCO3 इसका दिया हुआ है 24 मिलीकुरेंट पर लीटर। Which of the following ventilator adjustment is most appropriate to correct this imbalance? देखो, जो पीएच होती है ना, उसका नॉर्मल वैल्यू 7.35 से 7.45 होता है। यहाँ ये बढ़ा हुआ है, ठीक है। PaCO2 जो है ना, उसकी नॉर्मल वैल्यू होती है 35 से 45, ये यहाँ पे कम है। और HCO3 की नॉर्मल जो वैल्यू होती है वो होती है 22 से 26 मिलीग्राम पर लीटर, और यहाँ पे ये नॉर्मल है, ठीक है। तो ये अपना क्वेश्चन है। अब देखो इस क्वेश्चन को ना आसान भाषा में समझो। आईसीयू में एक पेशेंट है, क्वेश्चन क्या बोल रहा है? आईसीयू में एक पेशेंट है, मैकेनिकल वेंटिलेटर पर है, और उसकी एबीजी रिपोर्ट इसमें दे दी गई है जो कि पीएच 7.52, जो कि नॉर्मल से ज़्यादा है। यानी इसमें क्या हो रहा है? एल्कलोसिस हो रहा है, इसमें नॉर्मल से ज़्यादा है, एल्कलोसिस हो रहा है, ठीक है। और इसमें जो PaCO2 है ना, वो 30 mmHg इसमें दिया हुआ है, देखो, ठीक है। ये क्या है? नॉर्मल से कम है, यानी ये रेस्पिरेटरी, इसमें रेस्पिरेटरी कारण होगा उस वजह से, ठीक है। और इससे HCO3 इसमें 24 से जो कि नॉर्मल दिया हुआ है, ठीक है, बिल्कुल इसमें नॉर्मल है। इस रिपोर्ट को देखकर ना हमें समझ आता है कि पेशेंट को रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस है। अब वेंटिलेटर में ऐसा क्या बदलाव करें, क्या एडजस्टमेंट उसमें करना होगा जिससे कि प्रॉब्लम ठीक हो जाए, ये क्वेश्चन में दिया गया है। तो ये अब एक एक करके ना सारे सभी ऑप्शन का रीजनल समझते हैं, ताकि अपन को ना ये रटना ना पड़े, पूरी समझ आ जाए, अच्छे से इसको सोल्व कर सकें। देखो ए ऑप्शन क्या बोल रहा है? इंक्रीज द रेस्पिरेटरी रेट। अपन इसकी आर बढ़ा देंगे तो ये जो इम्बेलेंस हो रखा है वो सही हो जाएगा। बी ऑप्शन बोल रहा है अपन डिक्रीज कर देंगे रेस्पिरेटरी रेट को तो ये इम्बेलेंस ठीक हो जाएगा। एंड सी ऑप्शन बोल रहा है इंक्रीज दी टाइडल वॉल्यूम, टाइडल वॉल्यूम को बढ़ा देंगे तो ठीक हो जाएगा। एंड डी बोल रहा है इंक्रीज दी पीक लेवल को बढ़ा दो। देखो ए ऑप्शन है ना, ए ऑप्शन क्या बोला है? रेस्पिरेटरी रेट को बढ़ा दो। देखो, अगर हम वेंटिलेटर पर रेस्पिरेटरी रेट को बढ़ाएंगे तो पेशेंट और तेजी से सांस लेगा, इससे शरीर से और शरीर से है ना, इससे और ज़्यादा CO2 बाहर निकलेगी, यानी हाइपर वेंटिलेशन होगा। और पेशेंट के शरीर में पहले से CO2 कम है, ठीक है। देखो CO2 कम थी ना पहले से, 30 mmHg है। नॉर्मल कितनी होनी चाहिए? 35 से 45 mmHg होनी चाहिए, जो कि इसमें कम है। और इसे अपन इसे और बढ़ा देंगे, अगर उसको इंक्रीज दी रेस्पिरेटरी रेट, यानी इसको और बढ़ा देंगे ना, तो रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस इसमें और गंभीर हो जाएगा। इससे बिल्कुल भी गलत ऑप्शन है, इसमें बिल्कुल भी सही नहीं है ये। तो ये ऑप्शन अपना गलत इस प्रकार हुआ। एंड बी ऑप्शन बोल रहा है डिक्रीज दी रेस्पिरेटरी रेट, रेस्पिरेटरी रेट को क्या करो? कम कर दो, ये करेक्ट ऑप्शन है। इसमें बिल्कुल सही जवाब है। पेशेंट को रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस है क्योंकि वह ज़्यादा CO2 बाहर निकाल रहा है। इसमें ना डिक्रीज दी रेस्पिरेटरी रेट को अपन कम करेंगे ना, क्योंकि पेशेंट के अंदर क्या दिया हुआ है? रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस है। रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस, देखो पीएच बढ़ी हुई थी और CO2 कम था तो रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस बन रहा था। तो ये बिल्कुल सही जवाब है कि पेशेंट को रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस है, क्योंकि वह ज़्यादा CO2 बाहर निकाल रहा है। और जब हम वेंटिलेटर पर रेस्पिरेटरी रेट को कम करेंगे तो पेशेंट कम सांस लेगा, इससे शरीर पर CO2 रिटेन होने लगेगी और CO2 का लेवल है वो कम है। वो लेवल बढ़ने से पीएच वापस नॉर्मल रेंज में आ जाएगा, यानी 7.35 से 7.45 इसकी रेंज हो जाएगी, उसकी तरफ ये जाएगा। और एसिड बेस बैलेंस है ना, वो अपने आप ही ठीक हो जाएगा। ऐसा अगर अपन करेंगे, डिक्रीज करेंगे रेस्पिरेटरी रेट को। अब देखो सी ऑप्शन है ना, ये क्या बोले? इंक्रीज दी टाइडल वॉल्यूम। ये ऑप्शन कैसे गलत हुआ? देखो इंक्रीज टाइडल वॉल्यूम, जैसे टाइडल वॉल्यूम बढ़ाने का मतलब है कि पेशेंट हर सांस में ज़्यादा हवा अंदर बाहर करे, ठीक है। इससे भी CO2 क्या करेगी? शरीर में ज़्यादा बाहर होगी, यानी ब्लो ऑफ होगा इसमें, यानी निकल जाएगी। इससे कि एल्कलोसिस और बढ़ जाएगा और बिगड़ जाएगा, इसलिए ये भी इसमें गलत हो गया। एंड डी ऑप्शन क्या बोला है? इंक्रीज दी पीक लेवल। डी बोल रहा है कि पीक लेवल को आप बढ़ा दो। अब देखो इंक्रीज दी पीक लेवल, पीप है ना, पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर का मुख्य काम क्या होता है? एलुलाई को खुला रखना और ऑक्सीजनेशन को सुधारना, यानी PO2 जो होता है उसको सुधारना। इसका CO2 को सीधे बाहर निकालने या फिर रोकने का मुख्य संबंध इसमें बन ही नहीं रहा, कोई रिलेशन नहीं बन रहा इनका, है ना। और यहाँ समस्या CO2 और पीएच की है, नहीं कि यहाँ पे हाइपोक्सिया की, इसलिए ये ऑप्शन भी इसमें गलत हो गया। आशा करती हूँ आपको समझ आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।